नमस्कार दोस्तों, ऑलराउंडर कारकी में आपका फिर से स्वागत है। आज आपके सामने बहुत ही डिफरेंट रेसिपी लेकर आई हूँ, बिल्कुल बेकरी जैसे लादी पाव। हाँ जी, लादी पाव, जिनका हम पाव भाजी में, वड़ा पाव में यूज करते हैं या सैंडविच, बर्गर, कुछ भी बनाने में हम यूज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं, मैं आपको एक पीस खोल के दिखा रही हूँ। इसके अंदर कितनी अच्छी जाली आई है, आप देख सकते हैं सामने से। तो चलिए, विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, आज ये रेसिपी को हम शुरू करते हैं। और उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। इस रेसिपी को बनाना बहुत आसान है, बस थोड़ी सी ट्रिक्स और टिप्स। तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट आज की रेसिपी, लादी पाव रेसिपी। तो पाव बनाने के लिए हमने 300 ग्राम मैदा ले लिया है। इसको मैंने अच्छे से छान लिया है और इसमें मैं 1 टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम एक बाउल ले लेंगे, इसको अलग रख देंगे। अब हम इस बाउल में 2 टीस्पून शक्कर डालेंगे और हमने 1/2 टीस्पून ले ली है। इस 1/2 टीस्पून में भर के ईस्ट डालेंगे। ईस्ट को अच्छे से भर के डालना है। ये मैंने भर के डाल दी है 1/2 टीस्पून। अब मैं 1/2 कप गुनगुना पानी इसमें ऐड करूंगी। इसको स्टर कर देंगे। इसको अच्छे से स्टर कर देंगे और 15 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। तो ये मैंने अच्छे से स्टर कर दिया है। अब मैं इसको 15 मिनट के लिए ढक के रख दूंगी। जैसे कि आप देख सकते हैं ईस्ट कितने अच्छे से फूल गई है। अब हम इस पानी को इसमें डालेंगे, ईस्ट को सबको इसमें डाल देंगे। और जो ये ईस्ट बची हुई है ये भी थोड़ा पानी डाल के इसमें हिला के डाल देंगे और इसका एक नरम डो तैयार कर लेंगे, एकदम सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। हमने आधा कप पानी ईस्ट को एक्टिवेट करने के लिए यूज किया है और आधा कप पानी हम डो मलने के लिए यूज में लेंगे। तो मैंने आधा कप पानी, ये भी गुनगुना पानी है, थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ और इसका एक डो बना लेते हैं। मैंने एक डो बना लिया है और इसको एक परात में ट्रांसफर कर लिया था क्योंकि इसको बहुत ज्यादा मसलना पड़ेगा। आप अपना किचन टॉप भी यूज कर सकते हैं इसके लिए। अब ये सॉफ्ट डो लग गया है। मेरा पानी बच गया है आधे कप में से, तो आप अपने अकॉर्डिंग देख लें, डो सॉफ्ट होना चाहिए। अब मैं इसमें जो मैंने 2 चम्मच तेल लिया है उसको थोड़ा सा लगा लगा के इसको खूब मसलूंगी। खूब अच्छे से नीट करना है इसको। कम से कम 5 से 7 मिनट के लिए हम इसे नीट करेंगे। फिर थोड़ा सा ऑयल लेंगे और इसको खूब अच्छे से मसलेंगे। इस तरीके से इसे खूब रगड़ रगड़ के मसलना है। आप देख सकते हैं मेरा डो कितना चिकना हो गया है। इसे खूब पटक पटक के मारे, खूब, जितनी इसकी आप पिटाई करेंगे उतनी अच्छा पाव बनेगा। देखिए, आप देख सकते हैं पूरी एजेस एकदम क्लियर हो गई हैं इसकी थाल की। और अब मैं इसको 2 घंटे के लिए ढक कर रख दूंगी। तो मैंने इसके लिए फिर से वही बाउल ले लिया है। देखिए, इसको खूब मसल लिया है मैंने बहुत अच्छे से और एकदम चिकना हो गया मेरा आटा। अब मैं इसको उसी बाउल में ढक के रख दूंगी। एक चीज का ध्यान दीजिए,
अगर जैसे आप डो बना लें तो उसके बाद जब प्रेस करेंगे तो ये ऊपर आने लगेगा, ये इस बात का इंडिकेशन है कि हमारा डो बिल्कुल अच्छा बना है। अब मैं इसको बाउल ले लेती हूँ और उसमें मैं इस तरीके से ये डो रख दिया मैंने। अब हमने ये जो 2 टेबलस्पून ऑयल लिया था, हम उसी को यूज़ कर रहे हैं, हमने एक्स्ट्रा नहीं लिया है। और इसके चारों तरफ मैं इस तरीके से अच्छे से ऑयल लगा दूंगी, इस तरीके से। खूब अच्छे से मैं ऑयल लगा दूंगी। इसी ऑयल में हमारी ग्रीसिंग भी हो जाएगी टिन की। तो मैंने इस ऑयल को बहुत अच्छे से लगा दिया है और अब मैं प्लास्टिक शीट से इसको कवर करूंगी। मैं प्लास्टिक शीट से कवर कर रही हूँ, आप चाहें तो इसको गीले कपड़े से ढक के रख सकते हैं या किसी बर्तन से भी ढक के रख सकते हैं। मैं इसलिए कवर कर रही हूँ प्लास्टिक शीट से जिससे मैं आपको डिफरेंस दिखा सकूँ 2 घंटे बाद का। ये शीट मैं आपके सामने ही फाड़ूंगी। तो मैंने इसको अच्छे से सील कर दिया है। अब हम इसको 2 घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। अच्छा, एक बात का ध्यान रखें कि इसको हमें गर्म जगह पे रखना है। मतलब इस टाइम तो गर्मी का टाइम है यहाँ पर, तो हमें इसको अलग से कहीं रखने की ज़रूरत नहीं है। ऑलरेडी टेम्परेचर बहुत गर्म है। लेकिन अगर आप विंटर्स में बना रहे हैं या आपकी जगह टेम्परेचर कम है तो आप इसको ऐसी जगह पर रखें जहाँ पे टेम्परेचर कम हो, जैसे कि अवन में या फिर किचन कैबिनेट में या आटे के डब्बे के अंदर, इस तरीके से रखें। ठीक है। एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा, जब हम मैदा मारते हैं उस टाइम मैंने नमक मैदा में डाला था। ईस्ट में कभी भी नमक ना डालें, नहीं तो ईस्ट मर जाएगी, उसका जो इफेक्ट है वो सब खत्म हो जाएगा। तो इसको हम 2 घंटे के लिए रख देते हैं। तो चलिए हम 2 घंटे बाद इसका इफेक्ट देखेंगे। फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं कितनी अच्छी राइजिंग हुई है। 2 घंटे पूरे हो चुके हैं। अब मैं आपके सामने इसकी पॉलिथीन हटाऊंगी। कितना अच्छा राइज हुआ है, ये तो दुगने तिगने से भी ज्यादा राइज हो गया है। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा मैदा स्प्रिंकल करूंगी, जिससे मैं जब इसमें पंच करूं तो मेरा हाथ अंदर घुस ना जाए। आप देख सकते हैं कितना अच्छा राइज हुआ है। अब इसको एक बार अच्छे से नीट कर लेंगे और इसके हम पीसेस काट लेंगे। उससे पहले हम अपने जो केस लिया है, मैंने यहाँ पे हार्ट शेप केस लिया, कोई सा भी टिन का बॉक्स ले सकते हैं, कोई सा भी ले सकते हैं। और मैं इसको ग्रीसिंग कर रही हूँ ऑयल से। आपके पास जो हो, राउंड हो, रेक्टेंगल हो, हार्ट हो, कोई सा भी ले सकते हैं आप, ऐसा कुछ नहीं है, बस ग्रीसिंग अच्छे से होनी चाहिए। मैं इसको अच्छे से ग्रीस कर लिया है। और ग्रीसिंग करने के बाद हम इसके ऊपर सूखा मैदा छिड़केंगे, उससे डस्टिंग करेंगे, उसके सारे कॉर्नर्स पे लगा लेंगे। सूखा मैदा छिड़केंगे पूरे में और पूरे में डस्ट कर लेंगे इसको। और जितना एक्सेस मैदा हो उसको झाड़ दें, इस तरीके से झाड़ दें। अब हम इसके बोल्स बनाएंगे। तो मैंने इसको पतला कर लिया है। मैंने किचन टॉप को क्लीन कर लिया है, जिससे मैं मैदा को इस पर रख सकूं और एक बार अच्छे से नीट कर सकूं। अब मैं इसको रोल कर लूंगी और इसको इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लूंगी। मैंने इसको लंबा लंबा बेल लिया है हाथ से ही,
और अब मैं इसके पीसेस कर लेती हूँ। 2 3 4 5 6 7 8 और एक ये 9 छोटा हो जाएगा। ठीक है, अब मैं इसकी बॉल्स बना के आपको दिखाऊंगी कैसे इसको रखना है। अब हम इसको गोल गोल हल्के हाथ से घुमा के, देखिए कितना अच्छा आया है। इसको आधे आधे इंची की दूरी पर रख देंगे। इस तरीके से उठाना है और इसको सिरे को अंदर लेके और दूसरी साइड से इसको ऐसे गोल गोल घुमा के बस रख देंगे। इसको इस तरीके से करके, इस तरीके से मैं सारे पीसेस को लगा दूंगी इसमें। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने 9 पीसेस को इस तरीके से रख दिया है। अब इन्हें मैं फिर से करीबन 2 घंटे के लिए, 1.5 से 2 घंटे के लिए ढक के रख दूंगी। इस बार मैं इसे फिर से फॉइल से ढक रही हूँ। मैं प्लास्टिक शीट यूज कर रही हूँ जिससे मैं आपको डिफरेंस अच्छे से दिखा सकूं। मैंने प्लास्टिक शीट ले ली है और मैं इससे इसको कवर कर रही हूँ। अगले फिर से 1.5 से 2 घंटे के लिए इसको काट लेते हैं जिससे मैं आपको डिफरेंस दिखा सकूं। 2 घंटे बाद ये बहुत अच्छे से और फूल जाएंगे। उसके बाद हम इसे बेक होने रखेंगे। लेकिन बेक होने के लिए हम ना ही अवन यूज कर रहे हैं ना ही माइक्रोवेव। जैसे कि मैंने आपको बताया था मैं भगोना यूज करने वाली हूँ, तो हम उसमें बेक करेंगे। तो इस तरीके से मैंने इसको सील कर दिया है। अब हम इसको 1.5 से 2 घंटे बाद चेक करेंगे। तो चलिए इसको रख देते हैं। तो फ्रेंड्स 2 घंटे हो चुके हैं और आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से फूल कर आया है। सारे बंस कितने अच्छे से फूल कर आए हैं। और अब मैं आपके सामने इसकी प्लास्टिक निकाल रही हूँ। इसको मैं, जैसे मैंने आपको बताया था कि मैं इसको भगोना यूज करने वाली हूँ और उसमें मैं बेक करूंगी। तो मैंने एक एल्युमिनियम का भगोना ले लिया है और ये आप अगर एल्युमिनियम का कोई भी बर्तन ले सकते हैं, लेकिन मोटे बेस का हो, मतलब भारी होना चाहिए बर्तन। और उसको मैंने प्री हीट होने रख दिया है। तो 5 मिनट के लिए मैं फुल गैस पर इसे प्री हीट करूंगी। जब तक हमारा भगोना प्री हीट हो रहा है मैं इसके ऊपर इसको सारे बंस को मिल्क वॉश कर देती हूँ। तो मैंने ब्रश लिया है और दूध लिया है, उससे मैं इसको मिल्क वॉश कर देती हूँ सारे बंस को। इस तरीके से सारे बंस को हमें मिल्क वॉश कर देना है। पाँच मिनट हो गए हैं, ये प्री हीट हो चुका है। अब मैं इसको खोलूंगी। ये काफी गर्म हो चुका है, तो आप बहुत केयरफुली सारे काम करें। अब मैं इसके अंदर नमक अच्छे से स्प्रेड कर दूंगी। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने बहुत ही भारी भगोना लिया है और काफी डीप है ये। और मैंने इसके अंदर एक स्टैंड लगा दिया है। आप कोई सा भी स्टैंड लगा सकते हैं, नहीं तो आप कोई भी प्लेट रख सकते हैं या कुछ भी कटोरी भी रख सकते हैं। लेकिन मतलब हाइट पर रखना है, कम से कम 2 से 3 इंची हाइट पर रखना है। और आप देख सकते हैं मैंने इसके बेस पे नमक को बिछा दिया है। नमक बिछाने का मेन रीजन यही है कि हमें जो हीट है वो प्रॉपर इक्वल अमाउंट में पूरे पाउस पर इक्वल अमाउंट में डिसिपेट हो। मतलब सारे पाव एक साथ सके, ऐसा ना हो कि बर्नर की गैस जो होती है ना वो एक ही डायरेक्शन में लगती है, तो वो ना हो। तो इक्वल अमाउंट में हीट स्प्रेड हो, इसलिए हम सॉल्ट को लगाते हैं। अब हम इसमें बहुत सावधानी से ट्रे को रख देंगे। आप देख सकते हैं मैंने ट्रे को बहुत संभाल के रख दिया है क्योंकि भगोना बहुत गर्म हो चुका है। अब मैं इसको 10 मिनट, स्टार्टिंग के जो 10 मिनट है उसे हाई फ्लेम पे रखना है और 10 मिनट के बाद हम 10 मिनट स्लो फ्लेम पे रखेंगे। मतलब टोटल 20 मिनट्स हमें इसको पकाना है। आप इसको बार बार उठा के ना देखें ढकने के बाद। तो मैं इसको एक स्टील की प्लेट से ढक दे रही हूँ और इसके ऊपर मैं वेट रख दूंगी। आप कोई भी वेट रख सकते हैं जिससे जो हीट है वो बाहर ना निकले।
तो चलिए हम 10 मिनट तक इसको ऐसे ही पकने देते हैं। 10 मिनट हो चुके हैं और मैं आपको एक बार खोल के दिखा रही हूँ कितना अच्छा कलर आ रहा है। तो मैं इसको अब सिम पे कर दूंगी गैस को और अगले 10 मिनट तक इसे पकने दूंगी। इसे बार बार खोल के ना देखें, वो मैंने आपको दिखाने के लिए एक बार खोला है, अदरवाइज आप ना खोलें। तो फ्रेंड्स 15 मिनट हो चुके हैं स्लो गैस पर। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। अब मैं इसको बहुत ध्यान से इस भगोने में से निकाल लेती हूँ और इसको ठंडा होने तक मैं वेट करूंगी। करीबन 45 मिनट्स लग जाएंगे, 40 to 45 मिनट्स लग जाएंगे इसको ठंडा होने में। तो ठंडा होने के लिए मैं इसके ऊपर कॉटन का गीला कपड़ा रखूंगी जिससे इसकी सॉफ्टनेस बनी रहे। जैसे कि आप देख सकते हैं कितना सुंदर कलर आया है पाव का। मैंने इसको निकाल लिया है भगोने में से बाहर। अब मैं एक मलमल के गीले कपड़े से इसे ढक दूंगी जब तक इसका टेम्परेचर नॉर्मल नहीं हो जाता। यह भी बहुत गर्म है। आप देख सकते हैं मैंने इसे ढक दिया है। अब मैं लगभग आधे पौन घंटे के लिए इसे ढका रहने दूंगी जिससे इसमें नरमाई आ जाए और फिर मैं इसको आपको तोड़ के दिखाऊंगी। मसाला नहीं हटा दो मेरे हाथ से। जैसे कि आप देख सकते हैं पौन घंटा हो गया है। अब मैं इसको फ्लिप कर रही हूँ, इसको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए कितनी अच्छी जाली आई है और कितनी सॉफ्ट पाव आई है। मैं इनको पूरे अच्छे से प्रेस कर रही हूँ फिर भी इसको कोई असर नहीं पड़ रहा। मैं एक पाव तोड़ के दिखाती हूँ आपको। आप देख सकते हैं, देखिए मैं इसको कितना अच्छे से प्रेस कर रही हूँ, कुछ भी असर नहीं पड़ रहा है। और अब मैं इसे पूरा खोल के दिखाती हूँ जाली को। देखिए कितनी अच्छी जाली आई है, एकदम अंदर तक बेक हुई है। आई होप आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई होगी। आप इस रेसिपी को जरूर ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंसेस मेरे साथ जरूर शेयर करें। इसी तरीके से हम सारी पाव को अलग कर लेंगे। तो चलिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तब तक के लिए थैंक यू।